मित्रों, आज मैं आपको वो चीज़ बता रहा हूँ जो संभवतया बहुत कम लोग जानते हैं। एक ऐसी बीमारी जिसमें अधिकतर लोग मेरे पास आते हैं और इलाज के बारे में पूछते हैं। उस बीमारी का नाम है कफ और खांसी। तीन प्रमुख बीमारियां होती है, वात, पित्त और कफ। मैं आज आपको कफ के निदान के बारे में बताता हूँ। खांसी, कफ, बलगम बहुत परेशान इससे। कहते हैं करो योग, रहो निरोग। योग के माध्यम से हम कफ से, खांसी से, जुकाम से निजात पा सकते हैं। एलोपैथिक दवाएं आप लेते हैं, सभी जानते हैं इसका साइड इफेक्ट होता है। आयुर्वेद दवाएं भी आप बाजार में जाओगे लेने के लिए महंगी पड़ती है। मैं आपको बहुत सरल और सीधा तरीका बताता हूँ, आप आराम से कर सकते हैं और इस बीमारी से निजात पा सकते हैं। सबसे पहले तो बताता हूँ मैं इसके बारे में योग के अंदर जो प्राणायाम है वो कौन सा करना चाहिए जिससे आपको इस बीमारी से निजात मिल सकता है। मैं देखता हूँ अधिकतर लोग गले में कफ आता है, ओहो ओहो खांसते रहते हैं, गले में ऐसे करते रहते हैं। कफ की बीमारी होती है, सांस लेने में तकलीफ होती है। लेकिन बहुत सरल और आसान तरीका है जिसको आप आसानी से कर सकते हैं। देखिए, इसके लिए सबसे सरल तरीका है भस्त्रिका प्राणायाम। किस तरह से करते हैं? कई लोग करते हैं, कई गलत करते हैं, कई लोग कंधे उचकाते हैं। देखिए, सही तरीका बता रहा हूं मैं आपको। सही तरीका करना है आपको प्राणायाम का। लंबा गहरा श्वास खींचना है। आपके जितने भी लंग्स है, फेफड़े हैं, इनके अंदर जो असंख्य वायुकोष है उन सबको खोल दीजिए। श्वास गहरा लंबा श्वास भरें और झटके श्वास को बाहर निकाल दें। देखिए तरीका, देखिए आप। सही तरीका ये है इसका। आप एकदम ध्यान मग्न हो जाए, अपनी आंखें बंद करें और गहरा लंबा श्वास खींचें बिना किसी कंधे को उचकाए। सही तरीका बता रहा हूं, पहले देखिए। लोग कैसे करते हैं वो भी बताऊंगा मैं आपको। देखिए, सही तरीका है। इस तरह से आप 100 बार श्वास को ले और निकालें, ले और निकालें। आपके कफ, जुकाम, खांसी, बलगम सब ठीक हो जाए। कई लोग आते हैं मेरे पास, करते हैं, वो कहते हैं हम करते हैं, आप देखिए हमारा तरीका देखिए। मैंने कहा बताओ। वो करते हैं, पता नहीं क्या कंधे को जक देते हैं जोर से। कई लोग बड़ा फास्ट करते हैं। फास्ट तब करना है जब आप परिपूर्ण हो जाए, पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाए, तब आप फास्ट कर सकते हैं, तेज कर सकते हैं। तेज करने का तरीका भी होता है, इस तरह से तेज करते हैं। लेकिन आपको नहीं करना है। आपको जो तरीका बताया मैंने वही क्या करना है, आपको उसी तरह से करना है। कैसे? आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम एकदम क्योर होना चाहिए। आपको खांसी, जुकाम, बलगम बिल्कुल ठीक हो जाए। आपको पता है, शायद आपको पता होगा, मैंने एक पुस्तक लिखी थी, आपको बताता हूं मैं आपको पुस्तक। उस पुस्तक के अंदर भी मैंने इस भस्त्रिका प्राणायाम के बारे में काफी कुछ डिटेल बताया और इसका एक सिंपल सा दवाई बताई मैंने। उस पुस्तक के पीछे के पृष्ठों पे मैंने कम से कम 50 तरह के सारी बीमारियां प्रैक्टिकल कर करके बताई है। मैंने प्रैक्टिकल किया लोगों के ऊपर, फिर उसके अंदर लिखा है। मेरी पुस्तक देखिए आप, ये है मेरी पुस्तक। पुस्तक का नाम दिया मैंने चले योग की ओर। और इस पुस्तक में, इसमें जितने भी आपको पीछे चित्र दिखेंगे, डायग्राम दिखेंगे, फोटो इसके अंदर है सारे, वो सारे फोटो मैंने खुद ने खींचे हैं। मेरे खुद के फोटो इसके अंदर, सब फोटो सारे। और योग दिवस के ऊपर इस पुस्तक का जिला कलेक्टर महोदय
एसपी साहब ने, इन सबने इसका प्रतिपादन किया था, इसका विमोचन किया था। ये तमाम फोटो जो आपको दिख रहे हैं, ये सभी फोटो इसके अंदर मेरे हैं, मैंने डाले हैं। और बिल्कुल छोटी सिंपल सी किताब है जिसके अंदर ये पीछे मैंने इसमें नुस्खे दिए, ये दिए मैंने इसमें रोगोपचार, पीछे के लास्ट के 2 पेज पे 50 तरह के ये इसमें उपचार है, सरल सीधे इसके अंदर लिखा मैं आपको बता रहा हूं। ऐसे उपचार जो आप घरेलू है बना सकते हैं, और मैंने प्रैक्टिकल करके किया है, और मैं घर पे बना के हमेशा रखता हूँ। कई लोगों ने घर पे बना के रखा और उसको काफी फायदा हुआ है। सिंपल सा तरीका देखिए आप, बादाम होती है ऐसे, आप 100 ग्राम बादाम लिए, 100 ग्राम बादाम चाहिए, ज्यादा नहीं, 100 ग्राम बादाम ये ले आओ, और मिश्री ले आओ। वैसे तो इसमें गुड़ का बूरा होता है जिससे अपन मधुरम कहते हैं, तो मिल जाए ठीक, नहीं मिले कोई बात नहीं, आप मिश्री ले लीजिए। मिश्री ये देखो, ये मिश्री है, ये मिश्री ले आओ, मिश्री ले ली। मिश्री लेनी है आपको कितनी, 50 ग्राम। 100 ग्राम बादाम हो गई, 50 ग्राम मिश्री हो गई, और उसके बाद में 20 ग्राम काली मिर्च, काली मिर्च होती है ये काली मिर्च है, ये 20 ग्राम काली मिर्च। आपको करना क्या है, इन सबको अलग अलग पीसना है, पाउडर कर लेना, मिक्सर पीस लीजिए, पाउडर हो जाएगा। पाउडर होने के बाद में इन सबको आप मिक्स करके एक डिब्बे के अंदर भर लीजिए, डिब्बे, और डिब्बे में भरोगे ये पाउडर बन जाएगा, ऐसा पाउडर हो जाएगा ये पाउडर। करना क्या है, शाम के समय एक चम्मच लिया, आपको एक चम्मच लेकर के, वो बहुत टेस्टी होता है, चम्मच लिया, खा लीजिए, इतना टेस्टी, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं। ये पाउडर बन जाएगा, एक डिब्बे में भर लो, रख लो। शाम को सभी अपने परिवार वाले एक एक चम्मच लो, उसके ऊपर गुनगुना दूध पी लीजिए, नहीं है गर्म पानी पी लीजिए। आपको 2 दिन में इसका रिजल्ट मिल जाएगा, आपके कफ खांसी आपको रिलीफ हो जाएगी। इतना शानदार तरीका ये आज मैं आपको कफ निवारण के लिए, खांसी के लिए बताया। मेरे परिवार में हुआ था, हमारे बच्चे को ऐसा हो गया था, मैंने बना के दिया, वो उसको 3 दिन में फर्क पड़ गया। ऐसे कई लोगों ने इसका बना रखा है, घर पे पाउडर बना रखा है, उसका निजात मिल गई। आपको मैं हमेशा समय समय पर एडिया फट जाती है, मैंने 50 तरह के नुस्खे लिखे हैं, बताया मैंने आपको, इस 50 तरह के मैंने ऐसे घरेलू उपचार लिखे हैं जो बिल्कुल प्रैक्टिकली किए मैंने। बार बार बुखार आना, एडिया फट जाना, बालों का घनाव नहीं होना, 2 मुँहे बाल हो जाना, टूट जाना है, इस तरह से पैर में मोच आ जाना, और फोड़े फुंसी, बार बार फोड़े फुंसी होना, ये इतने ऐसे कई सारे नुस्खे हैं मेरे पास इसके अंदर, जो मैंने बस पे बैठते ही कई लोग उल्टियाँ होती थी, उल्टी होना, बिल्कुल सिंपल तरीके हैं जो मैंने इसमें लिखे। मैं आपको समय से बताता रहूँगा, आप मुझसे मिल भी सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 9462492122। मेरा ये वीडियो आपको बहुत अच्छा पसंद आएगा, आपका उपचार होगा, आपको अच्छा लगे, मुझे लाइक करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।